إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد ولا ند ولا مثيل له ولا مثال له وأشهد أن سيدنا ومولانا ومعلمنا ومرشدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فقد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة فترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين یوں تو اللہ پاک نے جو کچھ بھی ہمیں اس زندگی میں عطا فرمایا ہے وہ ہمارا امتحان ہے, وہ حقیقت میں ہمیشہ کے لیے ہماری ملکیت نہیں ہے. ہمیں آزمانے کے لیے کچھ دیا گیا ہے کہ ہم اس کے معاملے میں جو دیا گیا ہے اللہ کی حدود و قیود کا خیال رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے. اس کے بعد پھر اصل چیز ہمارے حوالے کی جائے گی. یہ امتحان ہے. اصل زندگی بھی بعد میں ملے گی جب ہم اس یہ ثابت کر دیں گے, اور اس ٹرائل کی جو زندگی ہے اس میں یہ ثابت کر دیں گے اپنی فٹنس کہ ہم واقعتاً زندگی کے قابل ہیں, زندگی جیسی اہم چیز کے قابل ہیں. اصل زندگی جو مرنے کے بعد اٹھنے پہ ملے گی وہ بڑی اہم چیز ہے. یہ زندگی تو امتحانوں کا ایک سلسلہ ہے جس کے لیے ہم مرے جا رہے ہیں, اس کو بڑا قیمتی سمجھتے ہیں, جس کی کوئی گارنٹی نہیں کب آ جائے گی, اور جس کی گارنٹی یہ ہے کہ انہیں کبھی وہاں موت نہیں آئے گی. لا یذوقون فیہا الموت, اس میں وہ موت نہیں چکھیں گے. وہ زندگی ہر ایک کو پکڑا دینے والی چیز نہیں ہے. زندگی کا یہ چھوٹا سا فیز اس زندگی کے امتحان کے طور پر ہے. ان امتحانات میں سب سے بڑا امتحان اور سب سے عام امتحان جو گھر گھر میں ہوتا ہے, امیر اور غریب اس سے مستثنا نہیں ہے, عالم اور جاہل اس سے مستثنا نہیں ہے, سب کا ہوتا ہے, وہ ہے اولاد کا اور مال کا. کہ ہم اولاد کے معاملے میں کیا کرتے ہیں. اللہ پاک نے ارشاد فرمایا, بڑا تاکیدی ارشاد ہے, اس کے لیے لفظ وصیت استعمال کیا ہے. اب وصیت عام طور پہ ہمارے یہاں مرنے والا جو آخری نصیحت کرتا ہے اس کو وصیت کہتے ہیں. یعنی اس میں وہ اپنی خیر خائی کے سارے جذبات کو سمو دیتا ہے, اس بات میں وہ جو اس کی ساری زندگی کے تجربے ہوتے ہیں
उनका लुबे लुबाब वो चीज होती है वो जो आखिर में मरने में कहते हैं। इसलिए अदालत जो है वो मरने वाले के बयान को उस पर बहस ही नहीं करने देती, वो उसको एज इट इज वो तस्लीम कर लेती है कि उसने सच बोला है। कोई शख्स मरते हुए झूठ नहीं बोल सकता। उसको कहते हैं वसीयत। अल्लाह पाक ने वसीयत का लफ्ज इस्तेमाल किया है ये बताने के लिए कि ये मामला अल्लाह के नजदीक कितना अहम है। यूसीकुमुल्लाहु फी औलादिकुम, अल्लाह तुम्हें वसीयत करता है तुम्हारी औलाद के मामले। लिज़्ज़ाकरे मिस्लु हद्दिल उनसायीन, मर्द के लिए या बेटे के लिए बेटी के मुकाबले में दो हिस्से हैं। एक तो पहले ही बेटी को आधा दिया गया, यानी दो बेटियां और दो बेटे हैं तो बेटों को चार हिस्से मिलेंगे और बेटियों को दो हिस्से मिलेंगे और वो छह हिस्सों में तकसीम होंगे। उस पर हम ज्यादती ये करते हैं और 99% ये करते हैं, जिसको अल्लाह बचा ले उसको इस्तिस्ना हासिल है, वरना आम तौर पे सारे ही इस इम्तिहान में फेल होते हैं। कि अल्लाह ने जो बेटी का हिस्सा रखा है हम उसको खा जाते हैं। और इस खाने में हम हर वो तरीका इस्तेमाल करते हैं जो हमें दस्तयाब होता है। हम ब्लैकमेल करते हैं, हम धमकाते हैं उनको, या तो जिंदगी में बेटों के नाम करवा देते मसले ही पैदा ना हो। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक बंदा सारी जिंदगी अहले जन्नत के काम करता है और जन्नती हो जाता है, यहां तक कि उसके और जन्नत के दरमियान सिर्फ मौत हायल है, इधर मरे और उधर जन्नत में दाखिल हो जाए, मगर वो मरते हुए वसीयत में डंडी मारता और सीधा जहन्नम में चला जाता है। यह हुकूकुल इबाद है, यह शहीद को भी माफ नहीं है। और ये एक बंदे का नहीं, उस बेटी की नस्लों पर जुल्म है। एक बंदे का अपने हक नहीं मारा, उस बेटी की जितनी औलाद और औलाद की औलाद है सबका हक मारा। नाम लगानी है तो बेटी के नाम भी उसी तरह लगाएं जिंदगी में, ताकि भाई उसका हक मार ना सके। लेकिन जो बाप इस तरह करते हैं कि बेटी को छोड़कर बेटों के नाम सारी जायदाद करवा देते हैं, एक तो वो दुनिया में ही जलील हो जाते हैं, ये उनकी नक्द सजा है, चला हुआ कारतूस है बुढ़ा। फिर वो सारी जिंदगी अल्लाह की राह में दे देता है, मस्जिदों में धक्के खाता है सिर्फ उस जिल्लत से बचने के लिए जो उसे घर में हासिल होती। फरार है ये, अल्लाह की राह में फरार है, कोई उसका मशवरा नहीं लेता, कोई उसको पूछता नहीं है, सब पे वो, चूंकि अब उसके पास है कुछ नहीं ना। अब बच्ची आती है कहीं से उजड़ कर तो कहां जाएगी, बाप के घर जाएगी। बाप पहले ही अपने हाथ काट के दे चुका है, वो बेटों के पास बैठा हुआ, हालांकि जहां जिस मकान में बैठा है वो उसका मकान था, उसने बेटों के नाम करवा दिया, अब वहां मेहमान है। वो बेटी को कहता है जी मैं तो तुम्हें नहीं रख सकता, मैं खुद ही इन पर बोझ हूं। भाइयों का रवैया भी जाहिर है यही होगा, भाइयों की जो बीवियां हैं वो तो डिस्टर्ब हो जाती हैं इस मामले में, यानी इतना भी सब्र नहीं होता कि हफ्ता दस दिन महीना बंदा रख लेता है, इतनी देर में चलो शौहर जो है उसका आ जाता है राजी करने, उसके लिए भी कोई जगह नहीं, वो होटल में जाए, दारुल अमान में जाए, दारुल अमान की आपको पता है वहां के जो मामलात हैं कि वहां औरतों के साथ ज्यादती होती है, औरत शोर की गालियां बर्दाश्त कर ले, शोर की मार बर्दाश्त कर ले, वो दारुल अमान की गालियों से और वहां की मार से
ज्यादा नहीं होगी, कम ही होगी। औरत दाखिल तो दारुल अमान में अपनी मर्जी से होती है, फिर वहां से वो निकल नहीं सकती अपनी मर्जी से। बाज केसेस ऐसे हैं कि वो वहां से सप्लाई होती हैं और उनके जरिए पैसा कमाया जाता है और वो मजबूर है मार कर इस काम के लिए, बाकायदा दारुल अमान में गुंडे हैं जो इस काम के लिए रखे गए, तो वो कहां जाएगी? दारुल अमान में भी जाएगी तो वो वही हिसाब है। हुकूमत ने कोई ऐसे इदारे बनाए नहीं है, काफरों ने बनाए हुए, जिनको ये यहूदी कहते हैं उन्होंने बनाए हुए। वो बेड स्पेस से लेकर घर तक देते हैं, नाश्ते से लेकर तीन वक्त का खाना तक देते हैं, इलाज करवाते हैं। हमारे यहां ऐसा कोई नहीं, हालांकि ये हमारे यहां से लिया गया है। ये जो वेलफेयर स्टेट है, ये उमर फारूक रज़ियल्लाह ताला अन्हु का आइडिया था और ये उनका ब्रांड चाइल्ड है, ये उनकी सोच थी। ये बेरोजगारों के लिए अलाउंस उन्होंने मुकर्रर किया था, हुकूमत ने भी ऐसा कोई बंदोबस्त नहीं किया। उसके बाद बाकी आपको पता है, हमारे जितने भी सदकात और जकात होते हैं ज्यादातर मदारस वाले ले जाते हैं। उसका सबसे पहला अगर तरतीब मद्दे नजर रखी जाए तो इन्नमा सदकातो लिलफुकराए वल मसाकीन, ये सदकात फकीरों और मिस्कीनों का हक पहले है, उससे बचेगा तो आगे जाएगा, उससे बचेगा तो आगे जाएगा, उससे बचेगा तो आगे जाएगा। सियासतदान भी लूट कर बाहर ले गए, हम इनको घसीट कर मदारस में ले आ गए। किसी मदरसे और जामे की हद मुकर्रर नहीं है कि ये कितने हजार कनाल तक बन सकता है, पूरी स्टील मिल भी आ सकती है एक मदरसे में, बस आप देते जाएं, कोई एंड नहीं है उसका। इतने इतने बड़े अदार 700 कनाल, उसके साथ छोटा सा शेल्टर होम नहीं है कि वहां कोई 100 औरतों के लिए, ऐसी मजबूर औरतों के लिए कोई शेल्टर होम और उलामा की जेरे नगरानी उनकी तरबियत भी हो, दुरूस भी सुने, जहनी भी तरबियत हो उनकी और लोग भी मुतमईन हों के वो तो ऐदी को तुम मुसलमान तस्लीम नहीं करते हो, तुमसे ज्यादा तो वो अच्छे पाल रहा है। अमल में तमाम उलामा से वो ज्यादा बेहतर है, लोग उस पर ज्यादा ट्रस्ट करते हैं। तो एक तरफ तो ये सूरत आला दूरी, दूसरी तरफ जब बाप औलाद पर जुल्म करने लगे तो मरबों को कहते हो जिंदा दफना देते थे, कोई एक आध केस होता था, कोई एक आध पागल होता था, सारे ऐसा नहीं करते थे, किसी एक में वो नाक लंबी होती थी तो अपनी नाक के लिए उसको वो मार देता था कि मेरा दामाद कोई ना हो। हमारी तो अक्सरियत अपनी बच्चियों को मार देती है, ये उनका फाइनेंशियल कत्ल है उनका। अगर तुम करना चाहते हो तो फिर बेटी के नाम करो, वो कमजोर है, बेटे को दारुल अमान की जरूरत नहीं है, वो घर से निकलेगा तो फुटपाथ पे भी सो जाएगा, उसकी असमत को कोई खतरा नहीं, वो कमा सकता है, जहां भी हाथ काले करेगा अपनी दिहाड़ी कमा लेगा। अगर करना है ना तो फिर बेटी के नाम कराओ, पता चले तुम्हें कि बेटे कैसे तुम्हें जबा करते हैं। उस मजबूर मखलूक के साथ ये ज्यादती कि जिंदगी में सारा लेके बेटों को दे दिया ताकि बाद में कोई बेटी बेटों को तंग ना करे, साथ वो मौलाना साहब भी होंगे, हाजी साहब भी होंगे, कारी साहब भी होंगे, काजी साहब भी होंगे, हाफिज साहब भी होंगे, मगर दूसरी तरफ ये होगा ब्रॉड माइंडेड होंगे, बड़े बड़े फलसफे यूरोप के पढ़ के आए होंगे, लेकिन दूसरी तरफ सूरत हाल ये होगी कि बेटी का निकाह कुरान के साथ करा देंगे कि जायदाद तकसीम ना हो, सारी जिंदगी कुरान की बहू है, ना कुरान मरे और ना वो उसकी जान छूटे, कुरान के साथ शादी। आपके बहुत बड़े सियासतदान है सिंध में, बहुत बड़ी गद्दी है, उन्होंने अपनी बहनों का निकाह कुरान से किया हुआ है कि जायदाद तकसीम ना हो।
बहुत बड़ा सियासतदान है आपका, पार्लियामेंट, बाहर पार्लियामेंट में होता है। तो अल्लाह तुम्हें वसीयत करता है, औलाद के दरमियान जुल्म करना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो जरा सा भी बर्दाश्त नहीं किया। सहाबाए बैठे थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में, उनका बेटा आया, उन्होंने उसके गाल चूमे और उसको गोद में बिठा लिया। फिर थोड़ी देर के बाद बेटी आई, उसको पता था अब्बू कहां जाते हैं। मस्जिद नफी का जो सैन था वो ओपन था, दरमियान में से हुजूर के विशाल के वक्त भी उसके दरमियान में से रास्ता गुजरता था, लोग शॉर्टकट मारते थे उसके सैन में से गुजर के जाया करते थे, जिसमें हुजूर ने अयाम वाली औरतों का गुजरना मना फरमा दिया था। अल्लाह पाक ने, हुजूर ने फरमाया मैं कैसे इजाजत दे दूं इसकी, यानी उसमें ये मस्जिद है, मर्द गुजरता तो गुजर जाए लेकिन अगर औरत इस हाल में वो मस्जिद में से ना गुजरे। तो बच्ची उसकी आई, उन्होंने उसको बोसा दिया और साथ नीचे बैठा लिया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हालांकि कितने मामलात चल रहे होते हैं उस वक्त, आपने फौरन इसको नोट किया। इससे आप अंदाजा कर लें कि हुकूकुल इबाद में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी ज्यादा नजर है उन पे, कि आपने फरमाया तुमने अदल नहीं किया, तुमने जुल्म किया। यानी तुम ये समझते हो कि इसको हो, इस बच्ची को कोई उसके एहसासात नहीं है। हम ये समझते हैं कि जब हम बच्चों के दरमियान बेइंसाफी करते हैं, को थोड़ा दूसरे को ज्यादा दे देते हैं तो बच्चे महसूस नहीं करते, बच्चे रिएक्ट बाज कर देते हैं बाज नहीं करते, लेकिन बच्चे महसूस जरूर करते और हमसे ज्यादा शिद्दत के साथ करते। बच्चे का आप वो रेत में बनाया हुआ घर जो वो पांव अंदर दे के बनाता है, वो उसके ऊपर पांव रख के आप गुजर जाएं, उसे इतनी तकलीफ होती है जितना किसी का घर, ये जो प्लाजा गिराते हैं ना बल्दिया वाले, वहां तजावजात वाले तो उन्हें दर्द होता है, इतना ही दर्द उसको होता है, उसका प्लाजा गिराया गया है। आपने मैं भाइयों में कहां से अदावत शुरू होती है, यहीं से, कि हमेशा ये अच्छी चीज को लाके देते रहते शुरू से, वो बड़ा हो जाता है ना जब, तो फिर जब बात होती है तो बेइंसाफी होती है तो वो कहता है ये अब नहीं, ये मुझे बीवी ने नहीं पढ़ाया, उसने ऐनक आके नहीं लगाए कि मैं देख रहा हूं तुम मेरे साथ बेइंसाफियां कर रहे हो, जब ये पैदा भी नहीं हुई थी मुझे उस वक्त भी पता था तुम मेरे साथ बेइंसाफी करते हो, तुम अच्छी चीज उसको लाके देते थे और वो टरकाऊ माल मुझे लाके देते थे मेरा मुंह बंद करने के लिए, मुझे पता है अच्छे स्कूल में तुमने उसको डाला था और मुझे तुमने दूसरे स्कूल में डाला था। ये बड़े हसास होते हैं लेकिन वक्त आने पर फिर रिएक्शन, वो कहते हैं जी बीवी ने तावीज करवा दिया, नहीं ये जो आपने दम किया हुआ ना बचपन से ये उसके असरात, बीवी ने नहीं किया, आपने फरमाया तुमने अदल नहीं किया, तुमने एक रान पे बेटे को बैठाना था, दूसरी पर बेटी को बैठाना था, नहीं तो दोनों को नीचे बैठाना था। हालांकि ये मामूली सी एक चीज है जो हम रोज करते हैं, कभी आप बच्चों में सोए उनके दरमियान लेटे, हर बच्चा आपका मुंह खींच कर अपनी तरफ करता है कि मेरी तरफ मुंह करें आप, वो बताना चाहता है कि अब्बू मुझसे ज्यादा प्यार करता है, दूसरा अपनी तरफ खींचता है मेरी तरफ करें आप, ये क्या है, ये मुसाबकत है। इसी तरह कोई चीज लाई, बच्ची को थोड़ी सी पकड़ा दी, बेटे को ज्यादा दी, उसकी सजा उमूमन ये होती है कि बेटे के हाथों हम सजा पाते हैं दुनिया में। ये अल्लाह की सुन्नत है, जिससे मोहब्बत की खातर हम अल्लाह की हदें तोड़ते हैं, ये अल्लाह की सुन्नत है कि उसी के हाथ से सजा दिलवाता है ताकि मजा ज्यादा आए। जुक, कुरान कहता है जुक, चख। फिर वो रोता फिरता, मैंने बचपन में इसके साथ ये किया, मैंने ये किया, मैंने ये किया, मैंने ये किया। दूसरे खातून आई हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास, उसके साथ दो बेटियां थी। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास तीन खजूरें थी। अब देखें, सदका सदका होता है, खैरात खैरात होती है, नेकी नेकी होती है,
छोटी को बड़ा कर लेना अल्लाह का काम है। आप ये मत समझे कि नेकी छोटी है, वो बड़े के हाथ में जब टिकती है तो बड़ी हो जाती है। एक जर्रा ओहद पहाड़ के बराबर कयामत के दिन हो सकता है। एक सवाल ही आया, हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला के पास एक अंगूर पड़ा हुआ था, उन्होंने उसको साफ करके उसको दे दिया। उसने कहा ये क्या? आपने फरमाया फमैया अमल मिसकाल ज़र्रतिन खैरन यरा, ये तो अंगूर है, ये जर्रे से बहुत बड़ा है, खा भाई तुम्हें मजा आएगा, मुझे सवाब मिल जाएगा, मेरे पास था ही इतना, एक पड़ा हुआ था, मैंने कहा चलो किसी के मुंह में चला जाए। तीन खजूरें थी, उस औरत को पकड़ा दी, उसने एक एक दोनों बेटियों को दी और एक अपनी मुट्ठी में रख ली और हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से बातें करते। एक बेटी ने झटपट खा के हाथ आगे कर दी, उसने मां के वो हाथ पे नजर रखी हुई थी कि एक बची हुई है। देखो ना, ये बच्चों की फितरत, मतलब परस्ती, उसने नहीं सोचा कि भाई ये अदल है, चलो एक एक हमें दिए, कमी भी खा लो मुझे मिले। मुतालबा उसने किया था, दूसरी ने नहीं किया था, उसके बावजूद उस औरत ने उस खजूर को तोड़ा और आधी एक बेटी को दी और आधी दूसरी को दी, जिसने नहीं मांगा था उसको भी आधी दी उसने। बाज बच्चे गरीबान पे हाथ डाल के भी ले लेते हैं और बाज शरीफ होते हैं, नहीं मांगते, इसका मतलब ये नहीं कि तुम उनको महरूम कर दो। बच्चियां अगर नहीं शोर मचाती तो उसका मतलब ये नहीं है कि तुम उनके साथ ज्यादती करो, और बेटों से तुम डर के उनके नाम करा दो। डर सिर्फ अल्लाह का होना चाहिए, या तो छोड़ जाओ, कानून को तकसीम करने दो, ये बाद वालों के लिए। अगर नाम कराना है अपनी जिंदगी में, झगड़ा खत्म करना है, तो उसी शरीयत ने जिस तरह से तकसीम किया उस तरह तकसीम करो। तो बेटियों का हक बनता है उनके नाम करो, जो बेटों का बनता है उनके नाम करो। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बड़ी मुतासर हुई उस औरत से, कि ये पहली तो ये बात कि ये खुद खा सकती थी, अगर बच्चियां भूखी थी या उन्हें मजा आया था तो औरत भी खा सकती, वो भी भूखी होगी। दूसरा यह कि मुतालबा एक लड़की ने किया है, इसे रूटीन के मुताबिक वो उसको पकड़ा देनी चाहिए थी, वो मेरे साथ बातें कर रही है, इन बातों के दौरान भी उसने अदल का कितना ख्याल रखा है। वो जब चली गई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, तो चूंकि आप अदल और इंसाफ पे, असल में दीन है ही निजाम किस्त, अदल और किस्त है, एदिलू, तो हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला ने बताया कि आप इंसाफ की बात करते हैं, आज मैंने इंसाफ का एक अमली नमूना देखा है, एक औरत आई थी और इस तरह से मामला, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोशी इख्तियार की और थोड़ी देर के बाद फरमाया कि तुम्हें पता है फिर इसका सिला से क्या मिला है? अल्लाह पाक ने इस इंसाफ पर, इस अदल पर उसकी मगफरत फरमा दी। यानी ये कोई मामूली चीजें नहीं है जिन्हें हम मामूली समझते हैं। हुजूर ने फरमाया जहन्नम छोटे छोटे गुनाह वालों से भरी जाएगी, जिन्होंने समझा था कि ये तो आई कोई, ये नहीं देखते कि नाफरमानी किसकी हो रही है, कहा कोई गुनाह छोटा नहीं, कोई बड़ा नहीं। जिस पे वो गुस्से में आ जाए तुम्हारी नजरों में हो सकता है वो छोटा हो, लेकिन जिसके गुस्से को उसने दावत दी है उसके लिए तो वो बड़ी चीज। एक तो यह बे इंसाफी वालिदैन की तरफ से होती है कि वो अपनी जिंदगी में ये जुल्म करते हैं। अगर उन्होंने ये कर दिया है तो अल्लाह पाक फरमाता है फमन खाफ मिन मूसिन जनफन औ इस्मन फअस्लह बैनहुम फला इस्म अलैह। वसीयत को तब्दील करना दुरुस्त नहीं है, लेकिन अगर कोई ऐसी वसीयत कर जाए जिससे बेइंसाफी होती हो वरासा के दरमियान, ये आयतें तकसीम वरासत से पहले की हैं, ये सूरह बकरा की हैं, फिर सूरह आले इमरान है जिसमें गज़वा उहद हुआ है जिसमें 70 मुसलमान शहीद हुए हैं, और आपको पता उनकी एक एक कितनी बीवियां थी, कितने बच्चे थे,
तो उसमें फिर वो औरतों वाली बात भी आई कि अब किस तरह एडजस्ट करना है इन बेवाओं को, तो शादियों वाली बात आ गई। उसके बाद फिर आगे तकसीम शुरू हुई है फिर सूरह अन्निसा में जाकर। तो जब विरासत अल्लाह ने तकसीम कर दी तो फिर वसीयत को मादूद कर दिया गया, लेकिन फरमाया कि अगर कोई ऐसी डंडी मार जाए तो वो रसा उसमें उस जुल्म को खत्म कर दे और अदल के मुताबिक तकसीम कर दे तो उन्हें कोई गुनाह नहीं उसमें। अगर वालिद ने यह जुल्म किया है तो औलाद अपने बाप की अगर मुखलिस है और उसे अजाब से छुड़वाना चाहती है तो उस जुल्म को अदल से तब्दील कर लें, इंसाफ के साथ तकसीम करें ताकि उनके बाप की जान छूटे। उसने इनकी खैरखाई की थी, ये अब उसकी खैरखाई करें, उसे छुड़ाएं। अच्छा, वालिद ने तकसीम नहीं किया, छोड़ गया। अब पीछे भाई खड़े, उसमें दबाव की सारी जितनी भी टैक्टिक्स हैं वो सारी इस्तेमाल की जाती हैं कि जी अगर तुम रूठ कर आओगी या कुछ होगा तो फिर भाई तुम्हारे ऊपर हाथ नहीं रखेंगे, अगर तुमने जायदाद ले ली तो बस हमारा तुम्हारा ताल्लुक खत्म है, तुम हमारी बहन ही नहीं हो। खुद नहीं कहेंगे, दरमियान में बंदे छोड़ेंगे जो उनको समझाएंगे कि देनी इन्होंने वैसे भी कोई नहीं है, मुंह काला क्यों करती हो, अपने बच्चों की दुश्मनियां बनाती हो, लिख के दे दो भाईजान को। भाईजान क्यों नहीं उसको लिख देते, भाईजान तो मर दें, बहन को क्यों नहीं लिख देते? नहीं, ये जो हराम खाना है ना, ये इन्नमा याकुलून फी बुतूनहिम नारन, ये अपने दिल पेटों में आग भर रहे हैं, ये नमाज है, ये आज, ये उम्रे, इससे जान नहीं छुड़ाएंगे। बाकी बड़ा पाकी का फिक्र रहती है, कपड़े नापाक तो नहीं हो गए, फलां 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 फलां, कितनी री खारज होने से वजू टूटता है। ये जो अंदर हराम जा रहा है, जो खून और बॉडी सेल्स बन रहे हैं हराम के, और जिसके बारे में हुजूर ने कसम खाकर कहा कि जो बदन हराम से बना है वो जन्नत में तो नहीं जा सकता, जन्नत में हराम दाखिल नहीं हो सकता, इनको कहीं जलाया जाएगा, इनको कहीं खोलते पानी में उबाला जाएगा ताकि ये हराम के मरे, अंगारा बने। और हुजूर ने फरमाया फिर जब उन्हें वहां से निकाला जाएगा तो इसी तरह उसको उनकी मिसल होगी जिस तरह तुम अंगारे को निकालते हो और वो सुर्ख होता है आग से, और उन्हें फिर आबे हयात में बुझाया जाएगा। मामूली केस नहीं, अक्सर लोग इसमें मुबतला है। तो भाई हर जरिया इस्तेमाल करेंगे, ब्लैकमेल करेंगे कि बहनें उनको लिख कर दे दें। अच्छा, फिर मसला पूछेंगे जी बहन अगर लिख के दे दे तो कोई, अब देखें एक होता है कवान और एक होता है दयानतन, यानी कानूनी तौर पे वो जायज भी हो जाए तो दयानत के लिहाज से वो गलत है। अल्लाह ने कहा कि वारस माफ कर सकते हैं कातिल को, अब उनसे माफ करवाने के लिए उन पे झूठे केस बनवा देना, उनके बच्चों को जान की धमकियां देना, उठा लेंगे, मरवा देंगे, फलां कर देंगे, डींग कर देंगे, और अब वो मजबूर होकर अगर माफ कर रहे हैं तो यकीन करें अल्लाह के यहां माफी कोई नहीं, अल्लाह के यहां वही कानून है उसके लिए। وَمَنْ يَقْتُلُ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا, तो लानत में अजीम अजाब के अंदर है, अल्लाह का गजब है उस पर। तो जबर का माफ करवाया हुआ, कानून की नजर में वो दस्तखत कोई अहमियत रखते हैं, अल्लाह के नजदीक उनकी कोई अहमियत नहीं, अल्लाह को पता ये जबर है। जबर के साथ कुफर करवाया जाए ना, कलमा कुफर कहलवा लिया जाए, काफरों ने पकड़ लिया और गाली दिलवा दी अल्लाह और रसूल को, इनकार करवा दिया कि मैं नहीं मानता,
اللہ پاک کہتا ہے اگر تیرا دل مطمئن نہ زبان جو مرضی ہے کہتی رہے کوئی پرواہ نہیں. حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ یہ ہوا, آپ کو پتہ ہے ان کے ساتھ بڑا ظلم ہوا, والدہ کو مار دیا انہوں نے, شہید کر دیا, یہ پہلی شہید خاتون ہے اسلام میں, یعنی انہیں ظلم اور جبر کے ساتھ مکرواتے رہے, انکار کرواتے رہے اسلام سے, وہ نہیں مانی, تو پھر دیوار کے ساتھ وہ کھڑا کر کے انہیں تو ان کی ریم کے اندر نیزہ مار کے پرو دیا گیا دیوار. شور کے ہاتھ پاؤں چار اونٹوں کے ساتھ باندھ کر مخالف سمت میں دوڑا کے ان اونٹوں کو اس طرح چیرا گیا جس طرح مرغی کے چار پیس کرتے ہیں تکے بنانے کے, پھر ان کو پکڑا گیا, کو پانی میں غوطے دیے گئے, جب ان کا دم وہ نکلے تو کھینچ لیتے باہر. اس بدحواسی میں انہوں نے پھر انکار کر دیا, جو کلمات وہ کہلوانا چاہتے تھے وہ کہہ دیے انہوں نے, انہوں نے چھوڑ دیا. یعنی یہ ان کی فیس سیونگ تھی کہ چلو ہم نے بچے کو تو کم از کم اس پہ مجبور کر دیا جس پہ اس کے ماں اور باپ کو ہم نہیں کر سکتے. یہ پھر روتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ میں مجھ سے یہ ظلم ہو گیا اور اس طرح سے ہو گیا, اور اللہ پاک سے دعا کریں میری مغفرت فرمائے. تو اللہ پاک نے فرمایا وَمَنْ يَكْفُرْ بَعْدَ ایمَانِهِ وَقَلْبُهُ مُطْمَئِنٌّ بِالْإِيمَانِ, جس نے ایمان لانے کے بعد جس سے کفر کروا لیا گیا جبکہ اس کا دل ایمان پر مطمئن تھا, الا من کرہ, جس نے جس پر جبر کیا گیا اور مجبوراً اس نے یہ کیا, وقلبہ مطمئن بالایمان. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیت نازل ہوئی تو آپ نے فرمایا کہ مار آئندہ بھی اگر وہ گھیر لیں تو کہہ سکتا ہے اللہ کے نزدیک تیرے دل کی اہمیت ہے, قول کی کوئی اہمیت نہیں. اگر وہ دل سے تمہیں نہیں دے رہی نا تو یقین جانو ان دستخطوں کی کوئی اہمیت نہیں, وہ حرام کا حرام ہے, خود بھی کھا رہے ہو اولاد کو بھی کھلا رہے ہو. تو اس کے اس بے انصافی کے نتائج دنیا میں بھی نکلتے ہیں اور آخرت میں تو حقوق العباد کا معاملہ, تو یہ کہا گا کہ اگر شہید اتنی بار زندہ اور اتنی بار شہید ہو پھر بھی اسے حقوق العباد معاف نہیں. ایک بندہ ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غزوے سے واپس آ رہے تھے تو ایک جگہ قیام کیا, ایک غلام تھا آپ کا, اس نے حضور کے اونٹ, اس کے ذمہ تھا اونٹ کو دانا پانی دینا اور اس کو سنبھالنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو اتر کے ان کے لیے خیمہ لگایا گیا اور وہ اونٹ کا پلانا اتار رہا تھا کہ دشمنوں نے چھپ کر تیر مارا. یہ بنو حوازن والے جو تھے بڑے تیر انداز تھے اور وہ تیر اسے لگا اور ایسا لگا کہ وہ آن دا اسپاٹ وہ ختم ہو گئی, گرا اور مر گیا. صحابہ دوڑے, مبارک ہو شہادت, مبارک ہو مبارک ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف دیکھا تو آپ نے فرمایا نہیں, میں تو اس کے اوپر آگ کی چادر دیکھ رہا ہوں تنی ہوئی, اس کے سامان کی تلاشی لو. سامان کی تلاشی لی گئی تو اس میں سے ایک چادر نکلی مال غنیمت کی جو اس نے جمع نہیں کروائی تھی. معمولی سمجھا ہوگا بھائی, یہاں اتنا مال ہے, اتنے ہزاروں اونٹ ہیں بکریاں ہیں, اس میں اس چادر کی کیا اہمیت ہے, پسند آ گئی ہوگی, چلو دھوتی بنا لوں گا, اوپر نماز پڑھوں گا, تہجد میں استعمال کروں گا, سو اس کی نیتیں ہو سکتی, لیکن وہ اس کا حق نہیں تھا, وہ بیت المال کی چیز تھی. آپ نے فرمایا اس کے بعد پھر کیا ہوا؟ اس کے بعد لوگ ڈر گئے. اب جنہوں نے تسمہ بھی رکھا ہوا تھا نا غیر معمولی سمجھ کے, بھائی دو تسمے ہوتے ہیں تو ایک تسمہ ہے دوسرا ہے ہی نہیں, تو اس نے اس کو جمع ہی نہیں کروایا, ایسے پھینک دیا کہ کام کی چیز. وہ تسمے بھی لوگ لے کر آئے, پھر یہ جو عوام کا پیسہ کھا کے بیت المال کا حج کرتے اور عمرے کرتے ہیں, اس میں نام لکھواتے ہیں اپنا, فلاں نے اتنے عمرے کیے اور اتنے حج کیے اور پورے پورے ڈیلیگیشن لے کے جاتے ہیں, رشوت کے طور پہ حج بھی دیا جاتا ہے بعض دفعہ ووٹ لینے کے لیے پارلیمنٹ میں.
यानी मछली जो कांटा खाती है आप वही चारा उसके कांटे पे लगाते हैं ना, जो उसकी पसंद का है। तो जो ज्यादा नेकशेक होते हैं उनको वो उम्रे का फिर रिश्वत देते हैं, ना हज कबूल होता है, हकूक लिबाद लोगों के खाए जाते हैं और वो उसका नतीजा भुगतना पड़ेगा। तो अपनी औलाद के साथ ये बेइंसाफी, गैर करे तो अलग बात है, खुद जब बाप कर जाए फिर उसके बाद भाई खड़े हो जाए जुल्म के लिए, औरत किसकी तरफ देखती है अपने दिफा के लिए, वो बिचारी क्या करे, सारा इस्लाम उस पर आप ठोंस देते, और जो इस्लाम उसको देता है वो देते नहीं है। औरत अपने दिफा के लिए शौहर की तरफ देखती है, शौहर ने घर से निकाल दिया है। बाप की तरफ देखती है, बाप जालिम है। भाइयों की तरफ देखती है, वो उसे इस तरह देखते हैं जैसे काले हरण को देखते हैं। कहां जाएगी वो, फिर तो वो दारुल अमान जाएगी। ये बेबसी सी बेबसी है। कोई औरत की नफ्सियात से सोचे, जरा औरत बन के सोचे कि जब उस पर ये कैफियत तारी हो तो वो क्या करे, और अल्लाह के खिलाफ उसके अंदर कितने जज्बात भड़केंगे। भड़काने वाली बात है ना कि अल्लाह ने मेरे मुकद्दर में ये क्यों किया, ये दरबदरी क्यों लिखी। तो ये विरासत का मसला बड़ा संगीन है, बिल्कुल वबा बन गया है। लोगों ने बेटियों को महरूम रखना ट्रेंड बना लिया है और ये रूटीन की प्रैक्टिस हो गई है। इसको कोई बुरा भी नहीं समझता कि जी वो हमने लिखवा लिया, वो बहनों ने माफ कर दिया या बाप ने जिंदगी में हमारे नाम करवा दिया था, इसलिए विरासत के कानून ही लागू नहीं होते। बाप ने भी जुल्म किया था, आग में गया है, उसने तुम्हारे लिए अपने आप को आग के लिए चुना था। अगर अब तुम्हें तर्स है, कुछ का ख्याल है, तो उस तकसीम को सीधा करो ताकि उसकी जान छूटे वहां से। और इसके असरात फिर कहते हैं जी हमारे यहां मिसाल है कि दो तरवान जो हैं वो सत्ते पीढ़ियां बैरी। ये जो नवासे होते हैं या भांजे होते हैं ये सात पीढ़ियों तक वैर करते हैं, वो वैर इसीलिए तो करते हैं, तुमने उनकी मां का हक खाया हुआ है, ज्यादती की हुई है तुमने, और उस बात को नहीं भूलते। तो कम अज कम खून का कोई रिश्ता होता है, कोई दर्द होता है। दूसरों के तो कहते हो कि जी वो तरस खा के किसी पर उससे शादी कर ली हमने, कि गरीब है चलो उसके, तो बहन के सर पर हाथ नहीं रखते। तुम्हें तरस, अगर तुम्हारे अंदर कोई तरस का जज्बा होता ना तो सबसे पहले बहन पर तुम्हें तरस आता। ये तुम्हारी शहवत है, हवस नफ्स है, तरस के नाम पर औरतें इकट्ठी कर रहे हो। अगर तुम्हें तरस होता तो अपनी बहन पर आता तरस, उसका हक देते उसे। हमारे यहां हमारे गांव में रूटीन की जब गांव में कौन देता है, लेकिन जब अल्लाह पाक हदायत दे और तौफीक अता फरमाए तो हमारे एक दोस्त हैं मेरे हम उम्री हैं, तो उनके वालिद ने नहीं दी थी अपनी बहनों को। अच्छा ये जब तायब हुए तो इन्होंने फूफियों को भी हिस्सा दिया, अपनी बहनों को भी दिया और बेटियों का भी उन्होंने नाम करवा दिया ताकि बाद में बेटे उसमें कोई गड़बड़ ना कर। गांव में लोग मर जाते हैं, एक मरला जमीन नहीं बेचते इलाज के लिए, जकात ले लेते हैं लेकिन जमीन को नाक समझते हैं, यानी इनकी जमीन 100-200 कनाल पर दरख्त लगे हुए होंगे लेकिन जकात लेके गुजारा करते हैं। जमीन बेचना देहात में बड़ी बेइज्जती की बात समझते हैं। उस तासब वो जो है अपनी नाक वाला, उसमें जमीन का कोई हिस्सा अपनी किसी फूफी को दे देना, बहन को दे देना, बड़े ईमान की जरूरत है, कलेजा निकाल के देने वाली बात है, ये ईमान की बात है। तो मैंने हमेशा उन्हें मिसाल के तौर पे
अपने वहां जितने भी मेरे दुरुस हुए अपने गांव में, मैंने कहा कि इसको कहते हैं बदलना, तब्दील होना। एक साहब थे वो भी इसी तरह तब्दील हुए, तो उन्होंने भी कोई जमीन दबाई हुई थी किसी, उन्होंने दबाई हुई थी यानी चचा ने तकसीम नहीं की, तो वो चचा की बेटियों की जो भी थी वो उन्होंने कब्जे में की हुई थी सारी, और वो बेचारी इसी तरह गरीब थी, घरों में काम करके खाती थी। तो एक दफा मैंने उन्हें समझाया बैठा के कि देखें इस बंदे को देखें, ये भी तब्दील हुआ है और इसने बहुत कुछ तब्दील किया है, तो आप भी थोड़ा सा गौर फरमाएं, ज्यादा नहीं तो कुछ थोड़ा रिलीज कर दें उन बेचारियों को, मांगती फिरती हैं और आप सारी जमीन दबा के बैठे हुए। वो बड़े गौर से सुनते रहे, बात खत्म हुई तो कहने लगे कारी जी जे मैं ये भी वांडे छोड़ा तो मेरे को रह केड़ा चीज, यानी वो अपनी बेच के खा चुके थे। उन्होंने कोई केस था उनका, कोई अगवा का केस था, कोई औरत अगवा की थी, तो वो केसों में ही लग गई अपनी जमीन, ये उन्होंने दबाई हुई थी, ये खा रहे थे। वो कहने लगा जी मैं ये दे दूं उसको तो मेरे पास पीछे रह क्या जाएगा, इसका मतलब कारी साहब उसके नाम करवाएं अपनी, कि यार ये मेरी ले लो और तुम उनको वापस कर दो। ये भी कोई दलील होती है कि चूंकि मेरे पास अपने नहीं है, खर्च कर चुका हूं, लाजा साथ वाले की जेब काटना डेरे वाले की अब जायज हो गया मेरे लिए। तो तब्दील होना अगर शरीयत है तो फिर ये बात बेटों के जहन में बैठा दें कि ये मेरी बेटी है, ये भी मेरे जिस्म का टुकड़ा है, इसी तरह जिस तरह तुम, और इसका जो हक अल्लाह पाक ने लिखा है उसे मिलेगा। या तो मेरी जिंदगी में तुम राजी हो तो ठीक है, मैं फैसला कर देता हूं, इसके नाम करवा देता हूं। अच्छा, अगर बाद में भाई ये कहते हैं जी बहन लेती नहीं, मैंने बड़े तरले किए, और कारी जी मैंने बड़ी मिन्नतें की, मैंने कहा ले लो, लेकिन वो लेती नहीं है, मैंने कहा आप इसको बेच दें, या ये जमीन उसके नाम करवा दें, या ये जमीन आप खरीद लें, पैसे उसके हाथ में दें, अब उसको हक दें कि वो आपको वापस कर दे, जरा देखिएगा वापस करती है। ये वही बहन है जो बचपन में आधी आइसक्रीम भी वापस नहीं करती थी। पहले अल्लाह का हुक्म पूरा करो, उसे दो। अभी तो अल्लाह का हुक्म ही पूरा नहीं हुआ, उसके हाथ में ही नहीं आई कोई चीज, वो तुम्हें देगी क्या और उसकी क्या हैसियत है? एक बंदे ने निकाह ही नहीं किया और तलाक दे रहा है। पहले उसके हाथ में जाने दो, जब उसके हाथ में पहुंचेगा वो हिस्सा तो उसके अंदर लालच जो है वो जनरेट होगी, हाथ में आएगा तो आप उससे कहो जरा कि बहन हो मेरी तुम तो मुझे वो वापस दे दो, तुम्हारा अब्बा भी नहीं ले सकता उससे। ये जो है ना, हम कहते हैं कि तुम ले, तुम कहते क्यों? अल्लाह ने जब कह दिया उसको दो, तुम्हारे ऑप्शन पे छोड़ा है अल्लाह पाक ने कि तुम कहो उसे कि ले लो, और हाथ पीछे रखा हुआ है तुमने, उसके नाम करवाओ जाके इंतकाल, अब उसे कहो कि आप मुझे वापस कर दें, जरा लेके देख। तो ये जुल्म छोड़ दें, ये नमाजें ये रोजे सारे इसके मुकाबले में कुछ भी नहीं है हुकूकुल इबाद के जो हम ज्यादती करते हैं। अगर असली तब्दीली लानी है तो वो इस तरह आएगी हमारे सलूक में, हमारे तआमुल में। अल्लाह पाक मुझे भी इसकी तौफीक अता फरमाए, आप हजरात को भी। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।